हाय एवरीवन, सोचा बहुत दिनों से कोई रेसिपी की वीडियो नहीं डाली तो चलो वेज मैगी बना लेते। ये हमारा पूरा सेटअप तैयार था। प्याज, हरी मिर्च एंड टमाटर हमने चॉप कर दिए थे अच्छे से। फिर एक पैन लिया, पैन में डाला 2 चम्मच घी और उस घी में डाली प्याज और प्याज को तब तक भूना जब तक वो लाइट ब्राउन नहीं हो गई थी। उसके बाद आया हरी मिर्च का नंबर तो वो डाल दी, उसे भी अच्छे से सॉटे किया और उसके बाद फिर डाला टमाटर। टमाटर के ऊपर डाल दिया था नमक, क्योंकि 3 मैगी के पैकेट थे, नमक मिर्च होनी चाहिए और थोड़ा सा जल्दी गल जाते हैं। उसके ऊपर रख दी थी प्लेट। फिर पानी डाला, पानी डालने के बाद डाले मैगी के मसाले जितने भी हमारे पास है। 3 पैकेट हम बना रहे थे तो तीनों पैकेट मैगी डाल दी और अच्छे से इसे पकाया। प्लेट ढक के सब तरीके से पकाया लो फ्लेम पे और ऐसी हमारी मैगी हो गई थी बन के तैयार। तो चलो अब इसे प्लेट में सर्व करते हैं और खा के गाइस मज़ा ही आ गया था।